market should be about 85,000. We've seen a decline of almost about 4,000 from the recent high. अब देखिए month end के ऊपर एक rollover position खड़ी होती है और हमने जो देखा है पिछले तीन या चार sessions के अंदर जो market 3,000 या 4,000 point निकली है उसका prime reason यही था कि rollover में जो position खड़ी थी वो मार्केट में सेटल होने आई थी. अपवर्ड मोमेंटम वापस आएगा मार्केट के अंदर और ये एक हेल्दी करेक्शन थी इन माय ओपिनियन. और ये देखिए एक चीज हमें जरूर देखनी चाहिए कि ये जो लेवरेज पोजीशन थी एज अ परसेंटेज ऑफ मार्केट कैप आई थिंक हमने इससे बहुत हाई परसेंटेज देखी है वो इन कंपैरिजन इन प्रीवियस ईयर. तो और जैसे जैसे मार्केट बढ़ी है तो इस पोजीशन का भी क्वांटम बन गया वो इस बात को हवा बनाना तो मेरे ख्याल से सही नहीं था. पॉजिटिव मोमेंटम पे ही बंद होगी और मेरे ख्याल से जो आपने लेवल पहले भी देखा था 64-65 वो देख सकते हैं. इशू ये है कि कल का सेशन है और फिर चार अगले हफ्ते FDI पे आई एम नॉट टू कन्विंस्ड. बट यू सी के जो स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट्स है वो शायद स्टार्ट हो जाए. जी के तकरीबन अगर हमारे दो जो बड़े प्लेयर्स हैं जो मिसिंग है मार्केट से जो कि म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस है अगर वो अभी उनके जो फंड्स अंडर मैनेजमेंट है दोनों एंटिटीज के इंश्योरेंस के और म्यूचुअल फंड्स के अगर इसमें से तकरीबन 1% भी ये कन्वर्ट होता है फ्रॉम फिक्स्ड इनकम टुवर्ड्स इक्विटीज तो तकरीबन 36 से 40 अरब तक का इनफ्लो आ सकता है इक्विटीज के अंदर right. अगर सिर्फ 1% अभी एसेट्स मूव हो. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ناظرین دس از ثانی خان اینڈ یو واچنگ نیو ایپیسوڈ آف انسائیڈ فائنینشیل مارکیٹس. بازار میں ہم نے دیکھا کہ ایک دم 20-22,000 پوائنٹ بازار بڑھی اور پھر ایک دم 2,500 پوائنٹ بازار نے ایک دن میں کریکشن لی. کافی سلاٹرنگ سچویشن تھی جس کے لیے بروکرز کو کافی زیادہ کرٹیسزم فیس کرنا پڑا اور ہر طرف سے ایک ہی آواز آئی بدلا بدلا بدلا. آئی ونڈر اٹ از انتقام اور دا بدلا بد دا ورڈ آن دا اسٹریٹ اباؤٹ مارکیٹ سلاٹرنگ واز MTS MFS اینڈ DFM بیکاز ان تینوں جگہوں کی جو کمبائنڈ لیوریج تھی وہ کراس کر گئی تھی 42 بلین کے نمبر کو وہ 35 بلین پہ واپس آئی ہے. تو بازار دوبارہ سے کسی حد تک بیہیو کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. دوسری بات جو بازار میں کہی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ 31 دسمبر کو کوئی بھی بروکر اپنے پاس لون کی کریڈٹ کی پوزیشن نہیں رکھنا چاہتا بک پہ اس لیے جو ویک بائرس ہیں ان کے سودے کٹوائے جا رہے ہیں. اس وجہ سے بھی بازار میں ایک پینک لائک سچویشن ہے. ناظرین پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں فواد بصیر اور ان سے ہم ڈسکس کریں گے کہ ایئر اینڈ کلوز وہ مارکیٹ کا کہاں دیکھتے ہیں اینڈ گوئنگ فارورڈ 2024 میں وہ بازار کو اکانومی کو کہاں دیکھتے ہیں. Fawad Basir, welcome to the show and assalamu alaikum. Ji, assalamu alaikum, Sani sahab, how are you? I'm good. Ye bataye, how do you look at the current situation of the market? Kafi bumpy situation rahi aur abhi market thodi si stable hui hai. How do you look at it? Ji, that's a very interesting question, Sani bhai, that we're discussing this right now, given that we've seen a decline of almost about 4,000 from the recent high, jo ke 65,000 ka tha. تقریباً 65,000 کا. آبویسلی اب دیکھیں منتھ اینڈ کے اوپر ایک رول اوور پوزیشن کھڑی ہوتی ہے. کبھی کبھار جب کوئی اس طرح کی سچویشن آ جاتی ہے اس کے اندر رول اوور کرنا ہوتا ہے اور ہم نے جو دیکھا ہے پچھلے تین یا چار سیشنس کے اندر جو مارکیٹ 3,000 یا 4,000 پوائنٹ نکلی ہے اس کا پرائم ریزن یہی تھا کہ رول اوور میں جو پوزیشن کھڑی تھی وہ مارکیٹ میں سیٹل ہونے آئی تھی. اگلا ہفتہ میرے خیال سے تھوڑا سا کروشل اس سینس میں رہے گا کہ اس کی جو آئی تھنک ٹیوزڈے ہے یا وینسڈے ہے آخری ہوگا سیٹلنگ ڈے کا, اس کے بعد پھر آپ کے جنوری کے کانٹریکٹ کھل جائیں گے. ایک دفعہ وہ پریشر تھوڑا سبسائڈ ہو جاتا ہے تو پھر میرے خیال سے اب واپس تھوڑی اپورڈ مومنٹم وٹنس کریں گے جیسے آج آپ نے مارکیٹ میں تھوڑا بہت کیا دیکھا ہے. 42 بلین سے 35 بلین تک تو لیوریج آ گئی تھی کل. آج کے نمبرز بھی وی ایکسپیکٹ کہ یہ اور نیچے گئی ہوگی لیوریج 33-34 کے آس پاس ہوئی ہوگی. سو گوئنگ فارورڈ آپ کو لگتا ہے کہ بازار دوبارہ سے 40 بلین کے آس پاس جا سکتی ہے اور جو انڈیکس کی موومنٹ ہے وہ بھی فاسٹ رہ سکتی ہے یا یو تھنک کہ بازار اب اسٹیبل رہے گی 400-500 پوائنٹ اپ ڈاؤن کے موڈ میں آ جائے گی؟
नहीं साली भाई, मुझे लगता है कि अपवर्ड मोमेंटम वापस आएगा मार्केट के अंदर और ये एक हेल्दी करेक्शन थी इन माय ओपिनियन। और ये देखिए, एक चीज हमें जरूर देखनी चाहिए कि ये जो लेवरेज पोजीशन थी एज अ परसेंटेज ऑफ मार्केट कैप, आई थिंक हमने इससे बहुत हाई परसेंटेज देखी है वो इन कंपैरिजन इन प्रीवियस ईयर। तो और जैसे जैसे मार्केट बढ़ी है तो इस पोजीशन का भी क्वांटम बन गया, वो इस बात को हवा बनाना तो मेरे ख्याल से सही नहीं था। बाकी जो जनरल व्यू पॉइंट है साल के एंड का, मेरे ख्याल से पॉजिटिव मोमेंटम पे ही बंद होगी और मेरे ख्याल से जो आपने लेवल पहले भी देखा था 64-65 वो देख सकते हैं। देखिए कल का सेशन है और फिर अगले हफ्ते चार दिन है ना, फिर मंडे को तो 20 पे एक हॉलीडे है, सिर्फ चार सेशन होंगे फिर right. तो और कल को मिला के पांच हो जाएंगे। तो पांच सेशन के अंदर अब मेरे ख्याल से ये तो थोड़ा ज्यादा हो जाएगा कि रोज ही 1000 पॉइंट ऊपर जाएगी right. लेकिन मेरे ख्याल से पॉजिटिव मोमेंटम रहेगा मार्केट के अंदर और आप देख सकते हैं 64-65 तक आराम से मार्केट बंद हो सकती है, इनहेरेंट स्ट्रेंथ है मार्केट के अंदर। And how about 2024? What is your outlook? देखिए सर, की थीम्स जो जनरली मार्केट प्लेयर्स के अंदर आजकल डिस्कस हो रही है वो है इंटरेस्ट रेट डिक्लाइन, एक है इलेक्शंस, इकोनॉमिक इम्प्रूवमेंट एंड इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस। राइट। सो व्हाट इज योर व्यू अबाउट द मार्केट? मुझे लगता है कि मार्केट शुड बी अबव बिटवीन 75,000 and 85,000 का लेवल होगा। एंड यू सी एफडीआई एफपीआई कमिंग ऑल द वे? सर एफडीआई पे आई एम नॉट टू कन्विंस्ड बिकॉज दैट हैज, मुझे नहीं लगता कि बहुत स्ट्रॉन्ग सूट रहा है पाकिस्तान का और मेरे ख्याल से कुछ हमें दिखाना पड़ेगा इकोनॉमिकली पहले, इससे पहले कि और हम लोग फर्दर इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर सके। बट यू सी के जो स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट्स हैं वो शायद स्टार्ट हो जाए 2020? जी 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 जी, वो तो अभी आई थिंक रिसेंटली कुछ मार्केट में चैटर भी थी और ये भी था, इसमें एक रफ एस्टिमेट ही है ये कि तकरीबन अगर हमारे दो जो बड़े प्लेयर्स हैं जो मिसिंग है मार्केट से, जो कि म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस है, अगर वो अभी उनके जो फंड्स अंडर मैनेजमेंट है दोनों एंटिटीज के, इंश्योरेंस के और म्यूचुअल फंड्स के, अगर इसमें से तकरीबन 1% भी ये कन्वर्ट होता है फ्रॉम फिक्स्ड इनकम टूवर्ड एक्विटीज, तो तकरीबन 36-40 अरब तक का इनफ्लो आ सकता है एक्विटीज के अंदर। right. अगर सिर्फ 1% अभी एसेट्स मूव हो तो गोइंग फॉरवर्ड इसको मद्देनजर रखते हुए अगर हम लोग जो पुराना ट्रेंड रहा है कि इंटरेस्ट रेट जब जैसे ही डिक्लाइन होना शुरू होगा तो हम लोग ये मूवमेंट देखना शुरू करेंगे और इस तरह के इनफ्लोज लिक्विडिटी के फॉर्म में जब आएंगे तो मेरे ख्याल से मार्केट में मोमेंटम बहुत ज्यादा बिल्ड होगा। क्वाइट अंडरस्टैंडेबल। फवाद, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू रहे नाज़िश लुत्फ़ी और मज़ीद हमें ज्वाइन किया था फवाद बसीर ने। दोनों के साथ हमने तफसील से बातचीत की और हमने एक साइड पर ये जानने की कोशिश की कि पाकिस्तान में जो कैपिटल मार्केट को चैलेंजेस हैं उसमें एजुकेशन का ना होना कितना बड़ा उसका रोल है एंड गोइंग फॉरवर्ड वो कौन से स्टेप्स हैं जिन्हें लिया जाना चाहिए जिसकी वजह से पाकिस्तान की बाजार हिस्सों की रिस्क मैनेजमेंट की सिचुएशन बेहतर हो सकती है। मज़ीद फवाद बसीर ने हमें तफसील के साथ बताया कि जो स्टॉक मार्केट में लिवरेज की वजह से काफ़ी सारे चैलेंजेस हुए और उस पर काफ़ी सारे एस्पर्जन्स कास्ट हुए, उसके ऊपर भी उन्होंने व्यू दिया कि इतनी ज़्यादा बदतरीन सिचुएशन भी नहीं थी जितना बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया। उनकी नज़र में जो बाज़ार है, चूँकि उसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन बड़ी है, उसकी ट्रेडिंग बड़ी है, तो उसकी वजह से जो लिवरेज की पोजीशंस हैं वो भी बढ़ी हुई नज़र आई। नाज़िश लुत्फ़ी साहब ने हमें समझाने की कोशिश की कि जो सबसे बड़ी रिस्क मैनेजमेंट है किसी भी बाज़ार के लिए वो एजुकेशन है और इन्वेस्टर की ट्रेनिंग है, और उन्होंने काइंड ऑफ क्रिटिसिज्म किया इन्वेस्टर अवेयरनेस की मुहिम के ऊपर। उन्होंने कहा कि ये एक टिक लगाने की तो मुहिम हो सकती है कि आपने चेक बॉक्स पे टिक लगा दिया, लेकिन ये किसी भी तौर पे वजह तौर पे ऐसी मुहिम नहीं है जिसके ज़रिए आप कह सकें कि आप कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं टू द डेवलपमेंट ऑफ द कैपिटल मार्केट बाय द इंस्टीट्यूशंस।
ही वॉज ऑफ द ओपिनियन के जो नया इन्वेस्टर है वो तो हर तरह की नॉलेज अवेयरनेस यूट्यूब से ले सकता है, लेकिन अगर वो ट्रेंड नहीं होगा तो उसके साथ आए दिन वही होगा जो हमारी बाज़ार में होता है। आई जब भी बाज़ार में बुलिश स्पेल आता है तो बाज़ार हिस्सेस के इंस्टीट्यूशंस को नए इन्वेस्टर की तलाश होती है ताकि उस इन्वेस्टर के पास माल पार्क किया जा सके या उर्फ आम में उसको माल पहनाया जा सके और वो अगले 5-10 साल तक अपनी मेहनत की कमाई जो है वो इसमें इन्वेस्ट करता रहे या उर्फ आम में झोंकता रहे। नाज़िश लुत्फ़ी साहब ने ये बताने की कोशिश की कि अगर नए इन्वेस्टर को आप ब्रोकर के हवाले कर रहे हैं और वो महीने में 4 डिलीवर फ्यूचर्स के कमीशन पे ही नज़र रखता है और उसकी सारी की सारी अटेंशन और फोकस सिर्फ एक इन्वेस्टर की जो बेसिक इन्वेस्टमेंट है या उसकी जेब में मौजूद 4-5 लाख रुपए हैं उसकी तरफ है, तो वो फिर मार्केट को कैसे डेवलप कर सकता है। दिस इज़ अ परफेक्ट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। ही वाज ऑफ द ओपिनियन कि अगर इन्वेस्टर को सही से एजुकेट किया जाए, उसकी ट्रेनिंग की जाए, तो ये बाजार हिस्सेस में आए रोज़ आने वाले क्राइसिस, रेपुटेशन की जो रिस्क मैनेजमेंट के चैलेंजेस हैं उनको मिलने में मददगार हो सकता है। नाज़िश लुत्फ़ी ने एक और बात की, उन्होंने कहा कि 2008 में उन्होंने जिस तरीके की एक मुहिम चलाई थी इसी तरह की वो एक मुहिम दोबारा से चलाने का इरादा रखते हैं। एंड वी आर विद हिम एंड वी विल कंटिन्यू टू बी विद हिम एंड वी विल सी के नाज़िश लुत्फ़ी लोगों को एजुकेट करने में किस हद तक कामयाब हो पाते हैं। नाज़िश, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।